जय माता दी, जय मां कामाख्या। 12 बजे से 4 बजे के बीच में रात को यदि कोई आवाज दे तो दरवाजा खोलना चाहिए या नहीं खोलना चाहिए, यह प्रश्न है। यह तंत्र से संबंधित प्रश्न है। आज इस प्रश्न का पूरा विश्लेषण करके आपको बताएंगे। ओम दुर्गा दुर्गति शमनी दुर्गा पद्दी निवारणी दुर्गम छेदनी दुर्ग साधनी दुर्गनाशिनी दुर्गतो धारणी दुर्ग नियंत्री दुर्गमापहा दुर्गम ज्ञानदा दुर्गा दैत्य लोक दवानला दुर्गमा लोका दुर्गमा स्वरूपिणी दुर्गमार्पदा दुर्गम विद्या दुर्गमाशिता दुर्गम ज्ञान संस्थाना दुर्गम अध्यान भासिनी दुर्गमोहा दुर्मगा दुर्गमा स्वरूपिणी दुर्गमा सुसंत्री दुर्मायु धारणी दुर्मांगी दुर्मता दुर्गम्या दुर्मेश्वरी दुर्ग भीमा दुर्भामा दुर्भादुधारिणी। तो देवराधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल रात को 12 से 4 के बीच में किसी जानने वाले की आवाज में आवाज आती है और जब दरवाजा खोल करके देखा जाता है तो वहां पर कोई भी नहीं होता है। ऐसा पिछले 15 दिन से हो रहा है। तो इसका अर्थ क्या? इसका अर्थ सिंपल सा है कि जिस व्यक्ति के यहां पर इस प्रकार की आवाज आ रही है मुख्य दरवाजे से, इसका मतलब यह है कि रात को 12 से 4 के बीच में कोई न कोई तांत्रिक क्रिया भेजी गई है। वह किसी व्यक्ति को मारने के लिए या फिर मूठ चलाई है या फिर लकवा लगाने के लिए उसके ऊपर यह क्रिया भेजी गई है। ऐसा यदि किसी भी मनुष्य के साथ में हो रहा हो तो कृपया रात को 12 से 4 के बीच में दरवाजा नहीं खोलना है, क्योंकि आज के जमाने में सभी व्यक्ति के पास में मोबाइल फोन होते हैं। एक घर में एक मोबाइल फोन तो होता ही होता है। तो कोई भी व्यक्ति यदि आ रहा है आपके यहां पर तो वो पहले से सूचित करेगा कि वह आ रहा है और किस समय पे पहुंचेगा। इसलिए कोई भी व्यक्ति आकर के आवाज देकर के चला जाए, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। तो ऐसा हो रहा है, इसका मतलब यह है कि कोई न कोई शमशानी शक्ति, शैतानी शक्ति आपको आवाज देकर के आपकी दहलीज से बाहर बुलाना चाहती है। और जैसे ही आप दहलीज को उलांघ लोगे, यानी आपका सुरक्षा कवच जो है, सुरक्षा चक्र है, आप उससे बाहर जाओगे, वैसे ही वो आपको पकड़ लेगी। यानी हो सकता है आपकी हार्ट अटैक से मौत हो जाए, आपका ब्रेन हेमरेज होकर के मृत्यु हो जाए, या फिर आपको लकवा लग जाए। इसीलिए सभी से मेरा विनम्र निवेदन है कि यदि इस प्रकार की कोई घटना किसी के साथ भी कभी भी भविष्य में भी घट सकती है, यानी अभी तक नहीं घटी है परंतु भविष्य में घट सकती है, क्योंकि शत्रु आजकल सामने से वार नहीं करता, पीछे से वार करता है। और ऐसा गलत कार्य करने वाले शत्रु बहुत ज्यादा उत्पन्न हो गए हैं। शमशानी गलत कार्य करने वाले भी बहुत उत्पन्न हो गए हैं और वो ये क्रिया पैसे लेकर के करते हैं। इसीलिए आप सबसे विनम्र निवेदन है कि 12 से 4 के बीच में यदि कोई भी रात को आवाज दे तो दरवाजा बिल्कुल भी नहीं खोलना है, चाहे किसी जानने वाले या जान पहचान वाले की आवाज हो तो भी। यह एक मारण क्रिया हो सकती है, तांत्रिक क्रिया हो सकती है, कोई भूत प्रेत शमशान से भेजे गए वो भी क्रिया हो सकती है, या कोई ऐसा जिन्नात भी हो सकता है, या फिर कोई मूठ छोड़ी जा सकती है। तो ऐसे में आपको चौमुखी दीपक लगाना है। घर के मुख्य दरवाजे के बाहर रात को 11 बजे से एक चौमुखी दीपक लगा दें और थोड़ा बड़ा दीपक लगाए जो 4 बजे तक जलता रहता हो। तो ऐसे में वो आवाज नहीं आएगी। मुख्य दरवाजे पर लगाना है, उसको ऐसी सुरक्षा करे कि उस तेल को बिल्ली कुत्ता फैलाए नहीं, ढोले नहीं और चूहा बत्ती खींच के नहीं ले जाए।
मेन गेट पर जहां पर आवाज आती है वहां पर नींबू काट करके बाहर रख दें, नींबू की माला लगा दें, लौंग की माला लटका दें और रात को सोने के पहले कपूर, लौंग, उड़द और पीली सरसों ये जला करके ही सोना है आपको। नीम की पत्ती जो है सूर्यास्त से पहले तोड़ करके उसकी डगाल भी मुख्य दरवाजे पर लटका दें, इससे भी ऐसी आवाजें आना बंद हो जाएगी। और घर परिवार में जितने भी सदस्य हैं उसमें जिसका भी चंद्रमा कमजोर है उसको ये पकड़ने की संभावना बहुत ज्यादा बनती है। हो सकता है किसी का कपड़ा काट लिया गया हो सकता है किसी के बाल लिए गए हों, या कोई भी ऐसा आइटम ले सकते हैं जिससे पुतली तंत्र करके भी ऐसी अदृश्य शक्तियों को भेजा जाता है। तो सभी व्यक्तियों को मिलकर के हनुमान चालीसा का हवन करना चाहिए, काली माता के काली कवच और काली अष्टोत्तर शतनाम का हवन करना चाहिए, भैरव जी का हवन करना चाहिए, पंचमुखी हनुमत कवच का सभी व्यक्ति मिलकर के पाठ करके पंचमुखी हनुमत कवच को तैयार करके धारण करके ही घर से बाहर निकला करें। दिन में 12 बजे और रात को 12 बजे घर से बाहर बिल्कुल भी नहीं निकलना है। सूर्यास्त के समय पे विशेष तौर से ईश्वर का नाम अवश्य ले लें, ताकि आप उस 12 से 4 के बीच में जो लगातार 15 दिन तक आवाज आई है उससे आप बच सकेंगे। और ये भी हो सकता है कि सभी व्यक्तियों को एक एक रक्षा कवच अपने गले में धारण करके रखना चाहिए। यदि किसी भी परिवार को, किसी भी सदस्य को, किसी भी धार्मिक मनुष्य को ऐसी आवाजें आ रही हो तो उनकी रक्षा के लिए देव राधा ट्रस्ट के द्वारा कुछ रक्षा कवच तैयार किए गए हैं इस प्रकार की शक्तियों से निपटने के लिए। तो कोई जो भी व्यक्ति चाहे अपनी तंत्रात्मक शक्तियों से रक्षा के लिए, प्रेतों से रक्षा के लिए, जिन जिन्नात से रक्षा के लिए, मारन क्रिया से रक्षा के लिए, या मूठ छोड़ी जाती है, मटकी भेजी जाती है, उससे रक्षा के लिए वो रक्षा कवच आप मंगा सकते हैं। तो देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से व्हाट्सएप नंबर से आप अपना संदेश देकर के, दक्षिणा देकर के यह रक्षा कवच प्राप्त कर सकते हैं। जय माता दी, जय मां कामाख्या।